आज एक आया है मारुति के बलेनो। इसका जो प्रॉब्लम है, इसका स्टीयरिंग में बहुत ज़्यादा एबनॉर्मल नॉइज़ आ रहा था, तो इसके कारण हम लोग इसको अभी स्टीयरिंग कॉलम को खोल दिया है। देख सकते हैं पूरा खोल के इसका भी लुब्रिकेंट हो रहा है। ये रहा हमारा स्टीयरिंग कॉलम। तो इसको अभी इसका हाउसिंग, कॉलम का हाउसिंग ओपन हो रहा है धीरे धीरे। इसको खोलो, लूज हुआ तो इसके ऊपर का रैक निकल लेना है। उसके बाद इधर में लॉक आता है, ये वाला थर्ड स्प्लिट, इसको हटा देना है। उसके बाद धीरे धीरे बोल्ट निकल लेना है। तो बोल्ट खोल रहा है धीरे धीरे, देख सकते हैं। ये देख सकते हैं इसका हाउसिंग पूरा निकल दिया है। और हमारा जो अंदर का ग्रीज है बिल्कुल सूख चुका है। इसके लिए MDPS ग्रीज का रिक्वायर्ड है। अभी उसको नए वाला ग्रीज इसको इंस्टॉल करेंगे, देख सकते हैं। तो ये वाला वाइट ग्रीज पूरा सूख चुका है ग्रीज अंदर से। ये हमारा पावर स्टीयरिंग का मोटर का जो गियर है ये है, और मेन बियरिंग इधर है। तो बिल्कुल सूख चुका है, जिसके वजह नॉइज़ आ रहा था। तो अभी धीरे धीरे इसको क्लीन करेंगे, तो प्रॉपर्ली क्लीन करके नया वाला ग्रीज इंस्टॉल करेंगे। तो देखते रहिए।